وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور اس اجلاس کے معزز صدر فضیلت الشیخ مولانا منصور الدین صاحب عمری مدنی صوبائی جمعیت الحدیث کرناٹکا و گوا کے امیر محترم مولانا عبدالوہاب جامعی صاحب معہد عائشہ سلیمان الہیل کے بانی و معزز میرے معزز بھائی مولانا شیخ عبدالوکیل محمدی مدنی صاحب اسٹیج کی زینت بنے تمام ہی معزز علماء اساتذہ معہد شرکاء اجلاس اور پردہ نشین خواتین اسلام چونکہ ہم سب یہاں قرآن مجید کے حوالے سے جمع ہوئے ہیں معہد عائشہ سے یہ ہمارے ننھے ننھے حفاظ جو امثال حفظ قرآن کی تکمیل کر کے سند فراغت حاصل کر رہے ہیں ان کے اعزاز میں یہ اجلاس منعقد کیا گیا ہے تو میں نے مناسب سمجھا کہ گفتگو بھی اسی موضوع سے شروع کی جائے میں نے سورہ فاطر کی ایک آیت پڑھی جس میں اللہ تبارک و تعالی نے آخرت کے حوالے سے ایک نفع بخش تجارت کا تذکرہ فرمایا کہا کہ میرے بندوں کا ایک ایسا طبقہ ہے میرے بندوں کی ایک ایسی جماعت ہے جو اللہ رب العالمین سے جنت کا سودا کرتی ہے ان کے کچھ اوصاف ہیں ان کی کچھ صفات ہیں تین صفات کا تذکرہ اللہ نے کیا ہے اس آیت میں کہا کہ یہ تین صفات جس کے اندر موجود ہوں یہ وہ خوش نصیب بندے ہیں جو ایسا سودا کر رہے ہیں ایسی تجارت کر رہے ہیں جس تجارت میں کہیں دور دور تک نقصان اور گھاٹے کا اندیشہ ہی نہیں سودا بھی کس کے ساتھ اللہ رب العالمین کے ساتھ اور کس چیز کا سودا کر رہے ہیں کیا خرید رہے وہ رب العزت سے وہ جنت خرید رہے ہیں یہ کون خوش نصیب ہیں کہا یہ وہ خوش نصیب ہیں جن کے اندر تین صفات پائی جائیں اور یہ صفات کیا مرد کیا عورت سبھی اپنے اندر پیدا کر سکتے ہیں کیا چھوٹے کیا بڑے سبھی اپنے اندر پیدا کر سکتے ہیں اللہ نے کہا ان الذین یتلون کتاب اللہ یقیناً جو لوگ اللہ کی کتاب کی تلاوت کیا کرتے ہیں واقام الصلاۃ نماز قائم کرتے ہیں وانفقوا مما رزقناہم سرا وعلانیہ اور جو کچھ ہم نے انہیں دنیا میں دیا ہے نوازا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں دکھا کر بھی چھپا کر بھی کہا جن کے اندر یہ تین صفات جمع ہو گئیں یرجون تجارت لن تبور یہ ایسی تجارت کے امیدوار ہیں جس تجارت میں کہیں دور دور تک خسارہ نہیں گھاٹا نہیں حضرات یہ آخرت کی تجارت ہے اللہ کے ساتھ ہونے والی تجارت ہے یہ جنت کی خریداری ہے اس کی پہلی صفت یہ بتائی گئی یتلون کتاب اللہ اللہ کی کتاب قرآن مجید جو ایک نسخہ شفا ہے
जो रहती दुनिया तक के लिए नुस्खे हिदायत है। कुरान मजीद से ताल्लुक, कुरान मजीद से रिश्ता, कुरान मजीद पे ईमान लाना, कुरान मजीद सीखना, कुरान मजीद सिखाना, कुरान मजीद पढ़ना, जिंदगी में कुरान मजीद को एहतमाम से कुरान मजीद की तिलावत करना, कुरान मजीद हिफ्ज करना, कुरान मजीद सुनना सुनाना, अलगर्ज अल्लाह की किताब, कुरान मजीद से जुड़ी हुई कोई भी खिदमत हो, कोई भी अमल हो, यतलूना किताब अल्लाह के दायरे में ये सारी चीजें आ जाती हैं। कुरान जो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो सहीफ़े हिदायत भी था और प्यारे नबी को दिया गया सबसे बड़ा मोजिजा भी था। कुरान मजीद के एजाजी पहलू इतने हैं, अल्लाहु अकबर। मुशरिकीन निशानियां मांगते थे प्यारे नबी से, फला मोजिजा दिखाओ, फला निशानी दिखाओ। आसमान से वही आई, ऐ पैगंबर हैरत है आपकी कौम पर, हैरत है, ये लोग निशानियां मांग रहे, मोजिजा मांग रहे, जबकि उनके दरमियान कुरान जैसा जिंदा मोजिजा मौजूद है। अवलम यकफिहिम अन्ना अंजलना अलैकल किताब युतला अलैहिम, क्या ये लोग जो निशानियां मांग रहे समझते नहीं, एक मोजिजे के तौर पर, एक निशानी के तौर पर और आपकी नबूवत की सबसे बड़ी अलामत के तौर पर क्या ये कुरान काफी नहीं है? वल्लाहि लाज़ीम इस कुरान मजीद की अजमत पे आप जितना गौर करेंगे, इसकी गहराई में जिस कदर जाएंगे, कुरान मजीद गैर मामूली किताब है। हज़रत अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाहु अन्हु से मरवी है, वो कुरान के औसाफ बताते हुए कहते थे, किताबुन ला तनक़ज़ी अजाइबुह, किताबुन ला तनक़ज़ी अजाइबुह, ये ऐसी किताब है जिसके अजाइबात का सिलसिला कभी ख़त्म होने वाला नहीं। वल्लाहि लाज़ीम 1400 साल हो गए इस कुरान को नाज़िल में, 1400 साल हुए, 1400 साल, और वो भी कुरान किस दौर में नाजिल हुआ, जबकि इंसान और दुनिया मौजूदा तमाम तर तरक्कियों से आरी थी, खाली थी, साइंस नाम की कोई चीज न थी, बस तरक्की नाम की कोई चीज न थी। ये सवारियां, ये जो कुछ हम तरक्की देख रहे हैं, रौनकें देख रहे हैं, दुनिया इन रौनकों से पूरी तरह से खाली थी, आरी थी। जमीन नाम थी, जमीन नाम सिर्फ पत्थर, दरख्त, इंसान, कुछ मखलूकात। लेकिन अल्लाह अकबर 1400 साल पहले नाजिल होने वाली ये किताब इस मुतत्तविर दुनिया में, आज की तरक्की याफ्ता दुनिया में, आज की वो आज की उलूम फ़नून की के आसमान में परवाज करने वाली वो दुनिया जो तहकीक की नई नई जिहतें ढूंढ रही है, रिसर्च की नई नई सिमतें दरियाफ्त कर रही है, उलूम फ़नून के सैकड़ों शोबे बन चुके हैं, दुनिया अक्सर बदल चुकी है, 1400 साल पहले नाजिल हुए कुरान को आज भी पढ़ो, वल्लाहि लाज़ीम लगता है वो आज के मसाइल से बहस कर रहा है, आज के माहौल से बहस कर रहा है, आज के प्रॉब्लम्स का सलूशन पेश कर रहा है। इंसानी तसनीफ में ये कमजोरी होती है, इंसान जो किताब लिखता है ना, तो इंसानी तसनीफ में ये कमजोरी होती है कि उसके सफ़े सफ़े पर जमाने की छाप नजर आती है। 500 साल पहले लिखी हुई किताब आप पढ़ेंगे ना, आपको साफ मालूम होगा कि लिखने वाला मुसन्निफ हमारे दौर का नहीं है। कुरान मजीद 1400 साल हो गए और आज की साइंटिफिक दुनिया, तरक्की याफ्ता दुनिया, जहां दिन ब दिन नई नई दरियाफ्तें, नई नई तहकीकात और नया नया रिसर्च हो रहा है, अल्लाह अकबर कुरान मजीद उससे भी कहीं आगे है, उससे भी कहीं आगे। समझते हैं आज दुनिया में कितनी, एक आसान अंदाज में अगर आप इसके एजाज को समझना चाहें, दुनिया में कितनी मजहबी किताबें हैं, वेद हैं, बाइबल है, कितनी मजहबी किताबें नहीं है, लेकिन आप दिखा दो क्रिश्चियनों के पास पूरी दुनिया में बाइबल का एक हाफिज नहीं दिखा सकते आप, एक हाफिज पूरी दुनिया में जिसको बाइबल शुरू से आखिर तक वैसे याद हो जैसे मुसलमान कुरान याद करते हैं। गैर मुस्लिम में वेद का एक हाफिज नहीं दिखा सकते आप, एक हाफिज नहीं।
दुनिया की किसी मजहबी किताब का हाफिज उस कौम के पास मौजूद नहीं है। ये मौजिजा है सिर्फ और सिर्फ कुरान मजीद का कि इसके हुफाज, इसको याद रखने वाले, इसको सीनों में बसाने वाले दुनिया की गली गली में आपको मिलेंगे। अरे हैरत है, अरब तो फिर भी अरबी जबान उनकी अपनी लैंग्वेज है, ये मासूम से नन्हे अजमी बच्चे जिन्हें उर्दू ठीक से बोलना नहीं आता, अरबी जबान के जानते नहीं, अल्लाह अकबर, ये 9 साल की उम्र के बच्चे, 10 साल की उम्र के बच्चे कुरान हिफ्ज कर लेते हैं और इतने शानदार अंदाज में ये अजमी बच्चे बास पढ़ते हैं कि मन करता ये पढ़ते ही चले जाए, पढ़ते ही चले जाए। और इतना अच्छा पढ़ते हैं हमारे ये बास अजमी बच्चे, अरब भी इनकी तिलावत सुनते हैं तो अश अश करते रह जाते हैं। ये मौजिजा है कुरान का। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपनी इस किताब कुरान मजीद के साथ बड़ी रिफ्फतें रखी हैं, बड़ी सरबलंदियां हैं इस किताब के साथ। खुशनसीब हैं वो सीने जिन सीनों में ये कुरान महफूज हो जाए या कुरान की कुछ सूरतें महफूज हो जाए। सआदतमंद हैं वो मर्द, वो औरतें जो इस कुरान को हिफ्ज करने की जस्तजू करते हैं। जो कुरान का हो गया, कुरान उसको बहुत बुलंद करता है, बहुत बुलंद करता है। और ये बुलंदी दुनिया में भी, बरजख में भी, आखिरत में भी, तीनों आलम, दुनिया, आलम बरजख, आलम आखिरत, साहिब कुरान, कारी कुरान, हाफिज कुरान, हामिल कुरान, मुजविद कुरान, मुरत्तिल कुरान, अल्लाह अज़ीम, इन तीनों आलमों में वो सुर्ख होके रहता है। वो जब जमीन पे होता है तब भी सुर्ख रुख होता है, जब वो जमीन के अंदर जाता है तब भी सुर्ख रुख होता है, जब वो उस आलम आखिरत में जाता है तब भी सुर्ख रुख होता है। तीनों आलम में इज्जत ही इज्जत है, सरबलंदी ही सरबलंदी है। जमीन पर क्या है, ये उम्मुल कौम अकरअहुम लिकिताबिल्लाह, कानून में शरीयत है कि इमामत का हकदार वो है जो कुरान को ज्यादा याद किया हो, कुरान अच्छा पढ़ता हो। इस उसूल के मुताबिक ये नन्हे मासूम से बच्चे जो 10-11 साल की उम्र में कुरान हिफ्ज कर लेते हैं, जब ये अपने घर जाते हैं, अपने शहर जाते हैं, अपनी बस्ती जाते हैं, तो माह रमज़ान में इन्हें तरावी पढ़ाने के लिए खड़ाया जाता है मेहराब पर, और ये बच्चे अपनी आवाज में, सहरंगेज आवाज में अल्लाह का कलाम सुनाते हैं, इमाम बनते हैं। इनके पीछे नमाज पढ़ने वाले कौन है, इनके पीछे नमाज पढ़ने वाले कौन है? शहर के बड़े बड़े डॉक्टर इनके मुख्तदी, शहर के बड़े बड़े साइंटिस्ट इनके मुख्तदी, शहर के बड़े बड़े लॉयर इनके मुख्तदी, शहर के बड़े बड़े टीचर्स इनके मुख्तदी, शहर के बड़े बड़े ताजिर इनके मुख्तदी, शहर के बड़े बड़े अमीर बंगलों में रहने वाले इस बच्चे के मुख्तदी, जिस बच्चे के वालिदैन बसाओकात एक झोंपड़ी में रहा करते हैं, झोंपड़ी में ना घर में रहा करते हैं, वो अल्लाह अकबर कहे सब उठते हैं, वो अल्लाह अकबर कहे सब झुकते हैं, ये मुकाम कहां से मिलता है? अल्लाह का कलाम है। इन्नल्लाह यरफ़ु बिहादल किताब अक़वाम, दुनिया में साहिब कुरान जितना काबिल रश्क है, वल्लाहिल अज़ीम इस कदर काबिल रश्क कोई और नहीं हो सकता। आलम बरज़ख़ की रिफ़तें क्या है, कब्र की जिंदगी, आलम बरज़ख़ की जिंदगी, वहां की रिफ़तें क्या है, वहां की सरबलंदी क्या है? उहद में कई सहाबा शहीद हो गए थे, सबके लिए अलाहिदा अलाहिदा कब्रें खोदना दुश्वार था, एक एक कब्र में कई कई सहाबा दफन किए जा रहे थे। अब हुआ ये कि जब एक कब्र में दो दो तीन तीन को दफन करना है, हुआ ये कि पहले किसको मुकद्दम करें, कब्र में किसको रखा जाए? कब्र में रखने का मतलब क्या है मोमिन के लिए? हम देखने वालों के लिए कब्र एक गड़ा है, मिट्टी का गड़ा, लेकिन एक साहब ईमान के लिए जो मर चुका है, नेमतें मुंतजर हैं वहां, वो आराम का घर है उसके लिए, वो ऐश का घर है उसके लिए, वो बहुत ही कुशादा घर है उसके लिए, वो नूरानी महल है उसके लिए। हम देखने वालों के लिए जो बजाहिर मिट्टी का छोटा सा गड़ा है, ये इस मरे हुए मोमिन के लिए, इस वफात शुदा बंदे के लिए जो सादिकुल ईमान था,
उसके लिए तो आलम बरज़ख का एक आलीशान महल, इसलिए एजाज है कि पहले किसको मुकद्दम किया जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पैमाना बताया, आपने कहा, जब सहाबा ने कहा कब्र में पहले किसे रखा जाए, आपने कहा قدموا اكثرهم قرانا, उसको पहले रखो जिसको कुरान ज्यादा याद था, उसको पहले रखो, उसको नेमतों में पहले जाने दो, उसको अपने बरज़खी महल में पहले जाने दो, उसको पहले अपने कब्र के महल में आराम पाने दो। जो दुनिया में अल्लाह के कलाम कुरान मजीद का हाफिज रहा या ज्यादा से ज्यादा पढ़ता रहा, ज्यादा से ज्यादा याद करता रहा, ये आलम बरज़ख की रिफत है। और आलम आखिरत की रिफत है, असरबाद की तकरीर में आपने सुना, युकालु लिकारी अल-कुरान इक्रा वरतकी वरतिल कमा कुंत तरतिलु फिल दुनिया, कारी कुरान से कहा जाएगा, हाफिज कुरान से कहा जाएगा, हामिल कुरान से कहा जाएगा, पढ़ते जाओ चढ़ते जाओ। ये जन्नत की मरातिब हैं, ये जन्नत के दराजात हैं, ये जन्नत की मंजिलें हैं, ये जन्नत की सीढ़ियां, बस पढ़ते जाओ चढ़ते जाओ। فَإِنَّ مَنْزِلَتَكَ عِنْدَ آخِرِ آيَةٍ تَقْرَؤُهَا, तुम्हारा मुकाम वो है जहां तुम्हारी तिलावत खत्म होगी। तिलावत तुम्हें जहां तक ले जाती है, पढ़ते जाओ और चढ़ते जाओ। ये कैसी सआदतें हैं, ये कैसी बशारतें हैं और ये कैसी खुशखबरियां हैं। हजरात तजुर्बात बताते हैं, तजुर्बात से बात साबित है, और ये बात गैर मुस्लिम प्रोफेसर्स कहते हैं मानते हैं, मुसलमान तो मानते ही हैं, कॉलेजों में पढ़ाने वाले, आलमी यूनिवर्सिटियों में पढ़ाने वाले क्रिश्चियन लेक्चरर्स मानते हैं कि मुसलमानों के वो बच्चे जो कुरान हिफ्ज कर लेते हैं उनके लिए दुनिया का हर सब्जेक्ट आसान है, कोई सब्जेक्ट मुश्किल नहीं उनके लिए। जो कुरान के हाफिज बन गए वो दुनिया के हर फन को, दुनिया की हर किताब को, दुनिया के हर सब्जेक्ट को घोलकर आसानी से पी सकते हैं, जिसके सीने में कुरान महफूज हो गया। और इसका एतराफ, जैसे मैंने कहा, गैर मुस्लिम प्रोफेसर्स करते हैं। ये किताब मौजिज है, खुशनसीब हैं वो लोग जो इस किताब की खिदमत के किसी भी शोबे से जुड़े हैं। ये बच्चे खुशनसीब हैं, इन बच्चों के वालिदैन खुशनसीब हैं, इन बच्चों को पढ़ाने वाले असातिज़ा खुशनसीब हैं, इन बच्चे बच्चे जिस इदारे में पढ़ रहे हैं इस इदारे के जिम्मेदारान खुशनसीब हैं, खिदमत कुरान से जुड़े हुए जो भी अहबाब हैं वो इस जमीन पर सबसे ज्यादा काबिल रश्क। और कुरान मजीद ये वो नुस्खे शिफा और सहीफ़ हिदायत है जिसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारी जिंदगी के हर दर्द की दवा बनाया है, हमारी जिंदगी के हर रंजो गम का इलाज बनाया है। हमारे अमराज और हमारी बीमारियां, वो जिस्मानी बीमारियां हो कि रूहानी बीमारियां, कुरान मजीद नुस्खे शिफा है। हैरत है उस मुसलमान पर कि जिसके पास कुरान हो और गम से निढाल हो, कुरान रखते हुए गम से निढाल हो। हैरत है उस मुसलमान पर जिसके पास कुरान हो और फिर भी वो जिंदगी के मसाइल के आगे खुद को लाचार समझता हो। कुरान को अगर आप इस हैसियत से देखोगे ना, आजमाओगे ना, कुरान मजीद वल्लाहिल अज़ीम आपकी जिंदगी के तमाम मसाइल का हल पेश करती है किताब। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दुआ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ा करते थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान के हवाले से बड़ी प्यारी दुआ आप कहते थे, अल्लाहुम्म इन्नी अब्दुक वब्नु अब्दिक वब्नु अमतिक नासियती बियदिक माज़िन फिया हुक्मुक عدل في قضاؤك اسالك بكل اسم هو لك سميت به نفسك او انزلته في كتابك او علمته احدا من خلقك او استاثرت به في علم الغيب عندك ان تجعل القران العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي. كتني بيري دعاء كيا ترجمه ہے اس کا, الا میں تیرا بندہ ہوں, तेरे बंदे का बेटा हूँ, तेरी बंदी का बेटा हूँ,
मेरी पेशानी तेरे हाथ में है, तेरा हर हुक्म मुझ में जारी वो सारी है, तेरा हर फैसला मेरे बारे में इंसाफ पर मबनी है। अस्अलुक बिकुल इस्मिन हुवा लक, ऐ अल्लाह तेरे तमाम नामों के वसीले से मांगता हूँ। سميت به نفسك او انزلته في كتابك او علمته احدا من خلقك, تیرے وہ نام جن سے تو نے اپنا نام رکھا ہے اور تیرے وہ نام جو تو نے اپنی آسمانی کتابوں میں اتارے ہیں, تیرے وہ نام جو تو نے اپنی مخلوقات میں سے کسی کو سکھائے ہیں, اور تیرے وہ نام کہ جن کا علم تیری ذات کے سوا کسی کو نہیں. اللہ کے جو اسماء حسنا ہیں نا, ہمیں جو بتائے گئے ہیں وہ 99 ہیں, ہمیں جو بتائے گئے, ورنہ پیغمبروں کو یا فرشتوں کو اللہ کے کچھ ایسے نام معلوم ہیں جو ہمیں نہیں معلوم, اور پھر اللہ کے علم میں اللہ کے کچھ نام ایسے ہیں جو فرشتوں کو بھی نہیں معلوم. اس دعا میں اللہ کے ان تمام قسم کے اسماء حسنہ کا واسطہ دے کر کیا مانگ رہے ہیں, ان تجعل القرآن العظیم ربیع قلبی, اے اللہ میں تیرے ان نام تمام قسم کے ناموں کے وسیلے سے یہ مانگتا ہوں کہ قرآن مجید کو میرے دل کی بہار بنا دے, وہ نور صدری میرے سینے کی روشنی بنا دے, وجلاء حزنی وذهاب همي وغمي میرے ہر رنج و غم کو میرے ہر ٹینشن کو دور کرنے والا بنا دے. زندگی کا کیسا ٹینشن کیوں نہ ہو, میاں بیوی میں جھگڑے ہو گئے, قرآن سنو سکون ملے گا, جھگڑے کا ماحول ختم ہوگا, بزنس کو لے کر ٹینشن میں ہو قرآن سنو. واللہ العظیم قرآن ایک ایسے قاری کی زبانی جو حسن صوت سے پڑھتا ہو, اچھی آواز میں پڑھتا ہو, اگر آپ یہ قرآن سنیں گے نا آپ کی طبیعت کبھی سیر نہ ہوگی, خصوصاً اس وقت جب حسن صوت کے ساتھ ساتھ اگر آپ قرآن کا معنی بھی سمجھ رہے ہو. معاف کیجئے میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں, اگر آپ عربی نہیں جانتے ہیں قرآن سمجھ کر نہیں پڑھتے ہیں بہت بڑی دولت سے محروم ہیں. کوشش کرو اس دولت کو پانے کی, عربی زبان سیکھ کر قرآن مجید کو سمجھنے کی. حرم شریف ہو, اللہ اکبر آخری اشرہ ہو, سعود الشریم کی آواز ہو, اللہ اللہ سعود الشریم کی آواز میں تراوی میں جب ہم قرآن سنتے ہیں من کرتا ہے کہ یہ شخص پڑھتا ہی رہے پڑھتا ہی رہے پڑھتا ہی رہے, رکو ہی نہ کرے اور زندگی اسی میں گزر جائے, طبیعت کبھی سیر نہیں ہوتی اس کتاب سے. رب العزت نے اس کتاب کے اندر ایسی حیرت انگیز تاثیر رکھی, اس لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود اس کتاب کو اچھی آواز میں پڑھتے تھے, اور اچھی آواز میں پڑھنے والے صحابہ کی بڑی حوصلہ افزائی کرتے تھے. آپ کا گزر ہوا صحابی رسول ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ کے گھر سے آپ کا گزر ہوا, ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ گھر میں قرآن پڑھ رہے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم رک گئے راستے, ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ کی تلاوت سنی آپ نے, حضرت ابو موسیٰ کو خبر نہیں کہ پیارے نبی تلاوت سن رہے ہوں گی, بہت پیارے انداز میں پڑھتے تھے حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ. اور جب تلاوت ختم ہوئی پیارے نبی گھر چلے گئے. بعد میں جب حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ آپ کی خدمت میں پہنچے تو پیارے نبی نے کہا, ابو موسیٰ کل رات تمہارے گھر سے میرا گزر ہوا, قرآن پڑھ رہے تھے تم, میں نے رک کر تمہاری تلاوت سنی. کیا کہوں ابو موسیٰ؟ لقد اوتیت مزمارا من مزامیر آل داود. کیا پیاری آواز اور کیا پیارا انداز, لگتا ہے کہ اللہ نے تمہیں داؤد علیہ السلام کی سروں میں سے سر دے دی ہے. داؤد علیہ السلام جب زبور پڑھتے تھے اتنی پیاری آواز تھی, اتنا پیارا انداز تھا کہ ان کی آواز سے کائنات کی وہ مخلوقات متاثر ہوتی تھی جنہیں ہم پرند کہتے ہیں, پرندے ان کے ساتھ رتب اللسان ہو جاتے اللہ کی تسبیح میں. ارے پرند تو پھر بھی جاندار ہیں, قرآن کہتا ہے کہ پہاڑ جو کہ جمادات ہیں, داؤد علیہ السلام کی آواز کا اثر پہاڑوں پر ہوا کرتا تھا, پرندوں کے ساتھ ساتھ پہاڑ بھی داؤد علیہ السلام کی آواز میں آواز ملانے لگتے تھے. آواز کا جادو ایسا ہوتا ہے. یا جبل اوبی معہ والطیر, آپ نے ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ کی آواز کو حضرت داؤد علیہ السلام کی آواز سے تشبیہ دے کے کہا, لقد اوتیت مزمارا من مزامیر آل داؤد, داؤد علیہ السلام کی سروں میں سے ایک سر تمہیں دے دی گئی ابو موسیٰ. یہ تعریف جب حضرت ابو موسیٰ نے سنی تو کہا, اللہ کے نبی سن رہے تھے کہ آپ
आगे हाँ हाँ सुन रहा था। कहा अल्लाह के नबी अगर मुझे मालूम होता कि आप सुन रहे हैं लहब्बरतुहु लक तहबीरा, और जबरदस्त अंदाज में पढ़ता अल्लाह के नबी अगर मालूम होता कि आप सुन रहे हैं, क्योंकि नबी की दुआ लेना भी सआदत की बात, नबी को खुश करके नबी और पैगंबर की दुआ लेना शरफ की बात। कहा मुझे मालूम होता कि आप सुन रहे हैं तो और जबरदस्त बना के पढ़ा करता था। खुश नसीब है वो बच्चे, खुश नसीब है वो नौजवान जिन्हें हुस्न सौत की दौलत नसीब है और जिनकी जिंदगियों में कुरान मजीद का के साथ कुरान मजीद की तिलावत का अहतमाम पाया जाता। तो हजरात इन्नल्लज़ीन यतलूना किताब अल्लाह, पहली चीज तो ये जो लोग अल्लाह की किताब पढ़ा करते हैं। वअक़ामुस्सलाह, दूसरी चीज जो ऐसे ताजिर जो जन्नत की तिजारत अल्लाह के साथ कर रहे हैं, जन्नत खरीद रहे हैं, उनकी दूसरी पहचान अल्लाह की किताब से ताल्लुक के साथ साथ अक़ामुस्सलाह, नमाज कायम करते हैं। नमाज जो कि उम्मुल इबादात, जो कि रसुल इबादात, ये इबादत। लेकिन सुभान अल्लाह, जैसे कुरान के बारे में कहा गया जिंदगी के बहुत सारे मसाइल का हल ये किताब है, ये इबादत सलात और इबादत नमाज भी वैसी है। हमने नमाज की इस तासीर को हमने आजमाया नहीं। ईमान और यकीन की कमजोरी, कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रहु अम्र फज़िया इला सला, कोई भी अहम मामला आ जाता प्यारे नबी के सामने फौरन दो रकात नमाज। कुरान ने कहा वस्तईनु बिस्सब्र वस्सला, ऐ लोगों जिंदगी में तुम्हारी जिंदगी में कितनी बड़ी मुश्किलात क्यों ना हो, कितने बड़े चैलेंजेस क्यों ना हो, कितनी बड़ी दुश्वारियां क्यों ना हो, तुम्हारे सामने कितना बड़ा खतरा क्यों ना हो, तुम्हारे सामने कितना बड़ा दुश्मन क्यों ना हो, तुम्हारे सामने कितना बड़ा खसारा क्यों ना हो, कितना बड़ा घाटा क्यों ना हो, तुम्हारे सामने रास्ते कितने मजदूर क्यों ना हो, तुम्हारे सामने राहें कितनी तारीख क्यों ना हो, मदद लो नमाज से, सब्र और नमाज। वस्तईनु बिस्सब्र वस्सला, वल्लाहिल अज़ीम नमाज की तासीर को आजमाओ। जिंदगी की कोई भी उलझन और जिंदगी का कोई भी मसला हो, बस दो रकात नमाज पढ़ लो, खुशू खुजू वजू करो, वजू करने के बाद अल्लाह की जानिब मुतवज्जे होकर खुशू खुजू वाली दो रकात नमाज पढ़ो, सजदे में गिड़गिड़ाओ, सजदे में गिड़गिड़ाओ, अक़रबु मा यकूनु अल-अब्दु मिन रब्बिही व हुवा साजिद। हमारी माओं बहनों में से बहुत सारों को शोहरों के जुल्म का शिकवा, नमाज पढ़ो, सजदे में गिड़गिड़ाओ, अल्लाह तुम्हारे शोहरों की इस्लाह करेगा। हमें से बहुत सारों को औलाद की नाफरमानी की शिकायत है, औलाद नाफरमान हो रही है, औलाद बाकी हो रही है, कोशिश करने के साथ साथ इस्तईनु बिस्सला, नमाज से मदद हासिल करो, खास उसके लिए दो रकात नमाज पढ़ के सजदे में गिड़गिड़ाओ। जिंदगी का कौन सा ऐसा मसला, जिंदगी की कौन सी ऐसी उलझन है जो सजदे की दुआओं से हल ना हो सके। ईमान की जरूरत है, यकीन की जरूरत है। तो कहा दूसरी चीज यतलून किताब अल्लाह व अकामुस्सलाह, और तीसरी चीज व अनफकू मिम्मा रज़क़नाहुम सिर्रन व अलानिया, व अनफकू मिम्मा रज़क़नाहुम सिर्रन व अलानिया, तिलावत का एहतमाम है, नमाज को कायम करते हैं और जो कुछ हमने उन्हें दिया है माल दौलत धन सरमाया उसमें से वो खर्च भी करते हैं, खर्च भी करते हैं। वल्लाह यतीमों, बेवाओं, मिस्कीनों, दर्दमंदों के दर्द को बांट कर जो दिल को सुकून मिलता है वो सुकून कहीं और नहीं मिलता। एक बेवा के दर्द को बांटो, यतीम बच्चों के सर पर दस्ते शफकत फेरो, उनके मसाइल को हल करो, एक मजबूर मरीज और बीमार का इलाज कराओ, अल्लाह के मजबूर बंदों के लिए अपने खजाने खोलो और देखो कि इन शिराहे सदर की कैसी कैफियत आप महसूस करते हैं। जिंदगी में सुकून की ऐसी सांस आपको नसीब होगी कि ऐसा सुकून आपने जिंदगी में बहुत कम देखा होगा। जब आप अपनी दौलत अपने माल के जरिए से दूसरों का दर्द बांटने की कोशिश करते हैं, इन्फाक फी सबीलिल्लाह बहुत बड़ी बात है। एक तो ज़कात की शक्ल में, लेकिन सिर्फ ज़कात ही नहीं, इन फिल माल लहक्कन सिवा ज़का, माल में ज़कात के सिवा भी कुछ हुकूक होते हैं जो हमें अदा करने हैं, ज़कात तो अदा करते ही होंगे। हमारे दर पर आया हुआ कोई सवाली खाली ना जाए,
अम्मा साइला फला तनहर, किसी साहिल को डांटो मत, खिलाओ दो नवाजो। अल्लाह ने आपको तौफीक दी तो माहाना आपकी जो आमदनी है मामूल बना लो, उसमें से किसी गरीब को, पांच गरीब घरानों को राशन दिलाओगे, किसी गरीब बच्चे की तालीमी फीस, यतीमों की परवरिश करोगे। वल्लाही नाज़ीम, अल्लाह के रास्ते में खर्च करके देखो और उसकी बरकतें देखो कि उसके सबब अल्लाह दुनिया में आप पर रिस्क कर रोजी के कैसे दरवाजे खोलता। कुवैत के एक बहुत बड़े मालदार का इंतकाल हुआ, काफी देने वाले, कारों की कंपनी थी, 50,000 यतीम बच्चे दुनिया भर में उनके खर्च पे पलते थे। उनकी वफात पर कुवैत से शाये होने वाले मैगजीन अल मुश्तमा ने वो खास नंबर निकाला था उनकी शख्सियत पर, तो उसमें एक जुमला एक सफ़े में हाईलाइट करके पेश किया था। वो कसम खा के कहते थे, वल्लाह, वो कसम खा के कहते थे, अल्लाह की कसम, जब जब मैंने अल्लाह के रास्ते में अपनी दौलत लुटाई है तब तब मेरे बिजनेस और कारोबार में हैरत अंगेज तौर पर वैसे ही इजाफा हुआ है। याद रखो, प्यारे नबी ने कसम खा के बात बताई, मा नक़सा मालुम मिन सदका। कभी अल्लाह की कसम खा के अल्लाह के नबी कहते हैं, सदका करने से कभी किसी का माल घटता नहीं है, नहीं घटता है। आखिरत में अजर सवाब की शक्ल में जो मिलेगा सो मिलेगा, दुनिया में भी। वमा अनफक्तुम मिन शैइन फहुवा युखलिफु, दुनिया में जो भी तुम खर्च करोगे अल्लाह के रास्ते में, अल्लाह उसकी जगह तुम्हें और देगा। इसलिए इन्फाक, बखीली ना करो, बखीली ना करो, खर्च करो अल्लाह के बंदों पर। ये तीन आमाल हैं, ये तीन नेकियां हैं, जो ये तीन आमाल करे, कुरान कहता है यरजून तिजारतन लन तबूर, ये वो खुश नसीब लोग हैं जो अल्लाह के साथ जन्नत की वो तिजारत करते हैं कि जिस तिजारत में दूर दूर तक कहीं खसारा नहीं और घाटे का कोई इम्कान नहीं। दुआ है रब्बुल इज्जत से, रब्बुल इज्जत मुझ कहने वाले को, हम आप सभी सुनने वालों को, अल्लाह हमारी फैमिलियों को इन खुश नसीब लोगों में शामिल फरमाए जिनके अंदर ये तीन सिफात पाई जाती हों और जो रब्बुल आलमीन से जन्नतुल फिरदौस का सौदा करते हों। अल्लाहुम्मा आमीन। हम दुआ करते हैं कि जैसे रब्बुल इज्जत ने कुरान के हवाले से आज हम सबको यहाँ जमा फरमाए, इकट्ठा फरमाया है, रब्बुल इज्जत कल रोज़ क़ियामत महज अपने फजल व करम से अपनी जन्नत में भी हम सबको इकट्ठा फरमाए। अल्लाहुम्मा आमीन। गुफ्तगू के इख्तिताम पर मैं मुबारकबाद देता हूँ नन्हे इन हुफ्फाज को, मुबारकबाद देता हूँ उनके वालिदैन को, मुबारकबाद देता हूँ उनके असातिज़ा और मुंतज़िमीन मदरसा को। अल्लाह तबारक व ताला इन सब के हिफ्ज़ ईमान को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। अल्लाहुम्मा आमीन। व सल्लल्लाहु वसल्लम अला खैरि खल्क़िही मुहम्मद व आलिही व सहबिही अजमाईन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।